एक बड़ा तोता गांव में घुस आता है। तभी एक बहादुर किसान तोता को रस्सी से पकड़ लेता है। फिर तोता के ऊपर बैठकर गांव में घूमने लगता है। फिर तोता को बहुत सारा फल खिलाता है, उसके साथ सारा दिन खेलता और तोता अपने ऊपर बैठा कर खेत ले जाती है। किसान तोता को जिम भी कराता है। एक दिन तोता का पेट दर्द होने लगता है और किसान उदास हो जाता है। तभी तोता बड़ा चांदी का अंडा देती है और तोता रोने लगती है, क्योंकि आपने अभी तक लाइक सब्सक्राइब नहीं किया।